तो भाई ट्रैक्टर बनाने की यार तैयारी चल रही है। गियर बॉक्स ठीक है, ये मेटल के गियर रहे, इनके साथ देखते हैं ट्राई करके अगर गियर बॉक्स बन पाता है या नहीं। तो ये अपना जॉन डियर रखा है इधर और ये मिनी जॉन डियर, इसको चला के देख रहे थे भाई ऐसे ही। ठीक है, तो सारे भाई लाइक सब्सक्राइब कर देना और देखते हैं भाई ये गियर बॉक्स बनाने में सक्सेसफुल हो पाते हैं या नहीं। तो भाई जाके अपनी वीडियो भी देख लो भाई, फार्म हाउस की वीडियो भी आज के वो भी देख लेना। तो कर दो भाई सारे भाई लाइक सब्सक्राइब।